अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों। मैं आज आपके लिए लेकर हूँ क्यू का न्यू मॉडल रेजर जेड स्लिम स्मार्ट डिज़ाइनिंग। इसमें खुसूसियत मैं आपको इसकी बता दूँ, इसके अंदर वायरलेस एफएम रेडियो है, 2.4 इंच डिस्प्ले, स्मार्ट कैमरा, वायरलेस एफएम रेडियो, ऑडियो वीडियो प्लेयर, 1000 mAh बैटरी विद सुपर बैटरी मोड, 32 GB कार्ड सपोर्टेड, इंटरनेट ब्राउज़र। मैं इसकी आपको अनबॉक्सिंग कर दूँ। क्यू का मोबाइल रेजर जेड गोल्डन कलर में, स्लिम एंड स्मार्ट। एक इधर चार्जर, 1000 mAh की बैटरी, कस्टमर केयर वैक, बिज मास्टर की कॉपी, रेजर जेड की कॉपी, बिज मास्टर का वारंटी कार्ड, जस्ट इसे मैं अब ओपन कर रहा हूँ। बैटरी को ओपन करते हैं, रैपर से निकाल के दिखाता हूँ। सिम 1 सिम 2 मेमोरी कार्ड, फ्लैश लाइट बैक साइड पे, कैमरा, रिंगर स्पीकर, वॉल्यूम, चार्जिंग पोर्ट, माइक पोर्ट, हैंड फ्री पोर्ट। मोबाइल ऑन हो चुका है। इसकी मैं आपको बैक, ये इसकी बैक लाइट है। कीबोर्ड, कीपैड, कीपैड बिल्कुल सॉफ्ट, चैटिंग करने के लिए बेस्ट मोबाइल। ज़बरदस्त SMS आपकी इसके मैं बता दूं, मैसेज इसमें कितने कॉन्टैक्ट नंबर सेव कर सकते हैं आप, मेमोरी स्टेटस, 800 नंबर इसमें आप सेव कर सकते हैं। SMS स्टोरेज आपको इसकी चेक करवा दूँ, चैट करने के लिए आपके सामने मैं चैट कर रहा हूँ, जैसे मर्जी कीजिए। चैट करने के लिए बेस्ट मोबाइल है क्यों का, कम प्राइस में है इसकी। मैसेज स्टोरेज इसकी बता दूँ, मेमोरी स्टेटस 300 इसमें मैसेज स्टोरेज है। क्यू एप्स है इसमें, इसके अंदर वॉल्यूम में आपको इसको चेक करा दूँ। ये इसका वॉल्यूम है, ये इसकी रिंगटोन्स है। बैक साइड लगा के चेक करा दूँ कैसा लगेगा स्लिम एंड स्मार्ट मॉडल। ये फिट हो चुका है, बिल्कुल स्मार्ट सा मोबाइल है ये वाला क्यू का, अच्छा मोबाइल है। कैमरा भी है, ये इसका कैमरे का रिजल्ट है। नाम के साथ नंबर भी आएंगे, सॉफ्ट कीबोर्ड, कॉन्टैक्ट नंबर भी अच्छे हैं, फाइल मैनेजर, मीडियम प्लेयर, सेटिंग, ऑर्गेनाइज,
ऑर्गेनाइज में जाके कुछ चीज़ें बता दूँ। ऑर्गेनाइज में वर्ल्ड क्लॉक, टॉर्च लाइट, कैलकुलेटर, कैलेंडर, अलार्म है। अगर आज आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो माई चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और घंटी के निशान को भी दबा दीजिए। आज के लिए इतना ही काफ़ी। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।